अस्सलाम वालेकुम। न्यू टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज हम ये फाइंड करेंगे कि फाइंड क्वांटिटी ऑफ सीमेंट, सैंड एंड बजरी या कोर्स एग्रीगेट इन कंक्रीट। ठीक है, आज हम कंक्रीट में सीमेंट, सैंड और बजरी या कोर्स एग्रीगेट वगैरह की क्वांटिटी मालूम करेंगे कि इसमें कितने बोरे सीमेंट आएगा और कितने सिकड़े या सेफ्टी सैंड आएगा और कितना कोर्स एग्रीगेट या जो अदर मटेरियल हो या बजरी हो वगैरह कितने मकदार का आएगा। ठीक है, फर्ज करिए हमारे साथ एक फॉर एग्जांपल स्लैब है आरसीसी का। ठीक है, ये आरसीसी का स्लैब है फॉर एग्जांपल, या अदर कंक्रीट का जो जगह है, तो इसके लिए कितने मकदार में सीमेंट, सैंड और बजरी वगैरह होना चाहिए। ठीक है, फर्ज करिए हमारे साथ है 100 फुट, इसका बिट हमारे साथ है 50 फुट और थिकनेस जो है, थिकनेस ऑफ स्लैब हमारे साथ है 6 इंच यानी 0.5 फुट या 6 इंच। ठीक है, तो हमारे जिसके लिए कितना क्वांटिटी होना चाहिए, एल हमारे साथ है 100 फुट, बी है 50 फुट और एच यानी थिकनेस ऑफ स्लैब हमारे साथ है 6 इंच या 0.5 फुट। ठीक है, इसका हम वॉल्यूम मालूम करेंगे। रेशो फॉर एग्जांपल, रेशो हमारे साथ है, रेशो ऑफ कंक्रीट हमारे साथ है 1 2 4 फॉर एग्जांपल। एक हमारे साथ है सीमेंट, 2 हमारे साथ है सैंड या फाइन एग्रीगेट और 4 हमारे साथ है कोर्स एग्रीगेट या बजरी वगैरह। तो हम सम ऑफ रेशो हमारे साथ कितना होगा, हम इन तीनों को प्लस करेंगे कि हमारे साथ टोटल रेशो कितना होगा। 1 + 2 + 4 = 7। सम ऑफ रेशो हमारे साथ है 7। ठीक है, तो हम फाइंड करेंगे क्वांटिटी हमारे पास कितना हुआ, टोटल क्वांटिटी यानी वेट मटेरियल का। क्वांटिटी ऑफ सीमेंट हमारे साथ बराबर है 1, यानी एक हमारे साथ सीमेंट वो हम फाइंड करेंगे। ठीक है, क्वांटिटी हम फाइंड करेंगे, लेकिन इससे पहले ये वॉल्यूम जरूरी है। ठीक है, सबसे पहले वेट वॉल्यूम और ड्राई वॉल्यूम फाइंड करना निहायत जरूरी है। ठीक है, तो हमारे साथ वेट वॉल्यूम, वेट, ये हमारे साथ वेट वॉल्यूम है। वेट वॉल्यूम हमारे साथ बराबर है वेट वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट, यानी जो हमारे साथ चाहिए जितना वॉल्यूम ड्राई सूरत में हमारे पास चाहिए, वो हमारे साथ है 100 × 50 × 0.5। ठीक है, यानी पानी मिलने के बाद हमारे साथ इतना वॉल्यूम होना चाहिए। ठीक है, पानी मिलाने के बाद हमारे साथ वॉल्यूम इतना होना चाहिए, वो आते हैं हमारे साथ 2500 सेफ्टी। ठीक है, ये हमारे साथ है वेट वॉल्यूम और अब हम मालूम करेंगे ड्राई वॉल्यूम। ड्राई वॉल्यूम हमारे साथ बराबर है 2500 × 1.54। ठीक है, 54% हम एक्स्ट्रा ऐड करेंगे। ठीक है, ताकि जो फाइन एग्रीगेट, कोर्स एग्रीगेट और वाटर मिलते हैं सीमेंट के साथ, तो पानी मिलने के बाद इसमें कमी आते हैं। ठीक है, ये कमी 1.54 से दूर होते हैं, तो ये हमारे साथ आते हैं 3850 सेफ्टी। ठीक है, 3850 सेफ्टी आ गया। ठीक है, अच्छा, क्वांटिटी ऑफ सीमेंट हमारे साथ बराबर है, क्वांटिटी ऑफ सीमेंट हमारे साथ बराबर है रेशो ऑफ सीमेंट डिवाइड बाय सम ऑफ रेशो।
ठीक है। रेशो ऑफ सीमेंट डिवाइड बाई सम ऑफ रेशो, यानी जो टोटल रेशो है 7, सम ऑफ रेशो मल्टीप्लाई बाई टोटल क्वांटिटी ऑफ ड्राई मटेरियल, ठीक है। बट जब हम ड्राई में कन्वर्ट करते हैं तो उनके साथ 1.54 मल्टीप्लाई करना लाजिमी है कंक्रीट की सूरत में, ठीक है। प्लस और मोटर की सूरत में 1.27 से ज़रब देना होगा और ड्राई में 1.54 से, ठीक है, कंक्रीट में, सॉरी, ये तो कंक्रीट है हमारे साथ। तो क्वांटिटी ऑफ सीमेंट हमारे साथ बराबर है, रेशो ऑफ सीमेंट हमारे साथ 1 है, सम ऑफ रेशो हमारे साथ 7 है, और वॉल्यूम ऑफ ड्राई कंक्रीट हमारे साथ है 3850, ठीक है। तो इससे आते हैं 550 सेफ्टी, 550 सेफ्टी हमारे साथ सीमेंट का वॉल्यूम है, ठीक है। तो अब हम बैग्स में कन्वर्ट करते हैं। क्वांटिटी ऑफ सीमेंट हमारे साथ है फॉर एग्जांपल 550 सेफ्टी, 550 सेफ्टी। अब हम बैग्स में कन्वर्ट करते हैं। एक बैग्स का वॉल्यूम हमारे साथ है 1.25 सेफ्टी इन बैग्स। एक बैग्स का वॉल्यूम ऑफ 1 बैग्स हमारे साथ बराबर है, वॉल्यूम ऑफ 1 बैग्स हमारे साथ बराबर है 1.25 सेफ्टी या 0.035 क्यूबिक मीटर, ठीक है। 0.035 क्यूबिक मीटर या 1.25 सेफ्टी, दोनों एक ही चीज़ है, 0.25 क्यूबिक फुट। तो अब हम 550 तकसीम करेंगे, नंबर ऑफ बैग्स हमारे साथ बराबर है 550 तकसीमी 1.25, 550 तकसीमी 1.25, तो ये आते हैं हमारे साथ 440 बैग्स, ठीक है, 440 बैग्स। अब हम फाइंड करेंगे सैंड। इस तरह क्वांटिटी ऑफ सैंड हमारे साथ बराबर है रेशो ऑफ सैंड डिवाइड बाई सम ऑफ रेशो, रेशो ऑफ सैंड डिवाइड बाई सम ऑफ रेशो मल्टीप्लाई बाई टोटल क्वांटिटी ऑफ मोटर, मल्टीप्लाई बाई टोटल क्वांटिटी ऑफ मोटर, सॉरी टोटल क्वांटिटी ऑफ कंक्रीट, टोटल क्वांटिटी ऑफ कंक्रीट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। रेशो ऑफ सैंड हमारे साथ 2 है, डिवाइड बाई सम ऑफ रेशो मल्टीप्लाई बाई 3850, ये हमारे साथ आएगा 1100 सेफ्टी। 1100 सेफ्टी तकरीबन 11 सिकड़े के बराबर है। 11 सिकड़े, एक सिकड़ा में 100 सेफ्टी आते हैं, एक सिकड़ा 100 सेफ्टी के बराबर है, ठीक है। तो 1100 सेफ्टी आते हैं तकरीबन 11 सिकड़े के बराबर है। इस तरह बजरी या कोर्स एग्रीगेट, हमारे साथ बराबर है रेशो ऑफ क्वांटिटी ऑफ रेशो ऑफ बजरी बराबर है रेशो ऑफ बजरी डिवाइड बाई सम ऑफ रेशो ऑफ बजरी डिवाइड बाई सम ऑफ रेशो मल्टीप्लाई बाई टोटल क्वांटिटी ऑफ ड्राई कंक्रीट, इन टोटल ड्राई क्वांटिटी ऑफ कंक्रीट जो हमारे साथ है 3850। 1.54 में ज़रब देने के बाद जो हिस्सा आएगा उनसे ज़रब देना पड़ेगा, ये है 3850, ठीक है। तो क्वांटिटी ऑफ बजरी हमारे साथ है 4 डिवाइड बाई 7 मल्टीप्लाई बाई टोटल है 3850, तो इससे आएगा 2200 सेफ्टी, 2200 सेफ्टी। तो ये हमारे साथ है 22 सिकड़े, ठीक है। टोटल मटेरियल हमारे साथ है नंबर 1 सीमेंट है 440 बैग्स, क्योंकि बाजार में बैग्स की सूरत में मिलते हैं सीमेंट, ठीक है। 440 बैग सीमेंट। 2 नंबर में सैंड है 1100 सेफ्टी या 11 सिकड़ी, 1100 सेफ्टी या जब हम 100 पर डिवाइड करेंगे तो फिर से आते हैं 11 सिकड़ी, 11 सिकड़ी, ठीक है। जो ट्राली या ट्रक में कारआमद आती है सिकड़ा। 3 नंबर में हमारे साथ है बजरी या कोर्स एग्रीगेट। बजरी या कोर्स एग्रीगेट हमारे साथ आ गया 2200 सेफ्टी या 22 सिकड़ा, 2200 सेफ्टी या
22 سکڑا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے ساتھ آگے تینوں مٹیریل اور کنکریٹ کے لیے اتنا. ٹھیک ہے، 1 سکڑا از اکول ٹو 100 سیفٹی. ٹھیک ہے، تھینکس فار واچنگ. اگر کسی نے آج تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جلدی سے سبسکرائب کریں تاکہ نئے ویڈیو آپ کو بہت جلد ہی پہنچ جائے گا. ٹھیک ہے.